So in this class we learn about the multivibrators. So multivibrator are the category of the circuits जहां पर आपका circuit एक particular time की type का waveform generate करता है. Generally multivibrator से हम square waves generate करते हैं या फिर हम pulses generate करते हैं. So multivibrators हम कई तरह के devices से बना सकते हैं. For example we can design multivibrator using BJT, using op-amp, we can design also using the MOSFET, and we can also design it by the 555 timer. But in this class we discuss the multivibrator design using op-amps only. Op-amps se design dekhenge, halanki hum BJT aur 555 timer se bhi design kar sakte hain, but we focus mainly on op-amps. So multivibrator, jaise maine aapko bataya, it is a specific type of a circuit which is used for generating a square wave pulses or a pulse type circuit. So basically ye teen tarah ki categories mein divide hum isko karte hain. One is the astable multivibrator, monostable multivibrator and bistable multivibrator. So agar tum dhyan se dekhe, yahan pe ek term aati hai stable. So astable means ye ek सर्किट है जिसके अंदर कोई भी स्टेट स्टेबल नहीं होगी. नाउ व्हाट वी मीन बाय स्टेट इन द मल्टीवाइब्रेटर्स, स्टेट मींस मल्टीवाइब्रेटर हमेशा दो स्टेट्स में वर्क करता है, या तो वो जीरो रहेगा या वन रहेगा. मींस आइदर इट शोज अ लो आउटपुट और हाई आउटपुट, समथिंग लाइक अ स्क्वायर वेव पल्स. सो दिस इज लो एंड दिस इज हाई. सो वी कैन से दैट a multivibrator is either in a low state or either in a high state. So this is a one state, low state, this is second state, high states. So a stable multivibrator ka matlab hai, agar hum a stable multivibrator design karenge to jo hamara circuit hoga wo na to low par stable hoga na high par stable hoga. Once is go on low state, uske baad chala jayega high state par, fir wahan bhi stable nahi rahega, fir low state ke rehne ki ye na low par stable rahega na high par stable rahega. So output is something like a square wave, continuous square wave. इसकी कोई भी state stable नहीं होगी, ना ही low state and ना ही high state. Now, when we come about the monostable multivibrator वो होते हैं जिसमें इसकी कोई एक state stable होगी. Either it is stable on low or either it's stable on high. यानी कि अगर एक मल्टीवाइब्रेटर है जो उसकी स्टेबल स्टेट है लो, तो ये हमेशा लो स्टेट में ही रहेगा अनटिल एंड अनलेस इसको हम एक्सटर्नली ट्रिगर करें. जब हम इस टाइप के मोनोस्टेबल टाइप के मल्टीवाइब्रेटर को ट्रिगर करते हैं तो ये एक मोमेंटरी टाइम के लिए हाई में चला जाएगा, बट इसकी स्टेबल स्टेट हमेशा लो ही थी, हाई में जाएगा बट कुछ टाइम के बाद दोबारा से लो में आ जाएगा. And it remains in low state unless until इसको आप दोबारा से कभी ट्रिगर नहीं करते. So similarly, if a monostable circuit with a high state as a stable state, तो उस केस में ये हमेशा high state में रहेगा, और जब आपने इसको कभी ट्रिगर करा तो ये momentary time के लिए low state में जाएगा और कुछ time period के बाद में automatically फिर high states में आ जाएगा. So, monostable multivibrator generally एक पर्टिकुलर टाइम की पल्स जनरेट करता है जब हम उसको ट्रिगर करते हैं. नाउ बाईस्टेबल स्टेट, बाईस्टेबल स्टेट्स का मतलब हो जाता है कि इसकी दोनों स्टेट स्टेबल होंगी. यानी कि अगर आप इसको कभी ट्रिगर करके हाई स्टेट में ले जाते हैं तो ये हमेशा हाई पे रहेगा, लो पे नहीं आएगा, और जब कभी आप इसको दोबारा ट्रिगर करें लो में लाने के लिए तो ये दोबारा से लो में ही चला रहेगा, क्योंकि ये स्टेट भी स्टेबल है, ये मोनोस्टेबल की तरह वहां से वापस नहीं आएगा, रिमेन्स रहेगा लो स्टेट में. इसको दोबारा हमने ट्रिगर करेंगे तब ये दोबारा हाई स्टेट में जाएगा. सो इसको लो से हाई या हाई से लो में आने के लिए दोनों बार हमें इस सर्किट को ट्रिगर करना पड़ता है. वेयर एज मोनोस्टेबल की एक स्टेट स्टेबल होती है तो उसको एक बार ट्रिगर करेंगे अनस्टेबल स्टेट में जाएगा, वापिस स्टेट में आ जाएगा. ए स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर में किसी तरह की ट्रिगरिंग की जरूरत नहीं होती है एंड इट इज जनरेट अ स्क्वायर वेव. So, a stable multivibrator is also known as square wave generator. Square wave generator की तरह ये work करता है.
किसी भी मल्टी वाइब्रेटर में आइदर ए स्टेबल मोनोस्टेबल बाईस्टेबल में हम किसी भी तरह का इनपुट सिग्नल अप्लाई नहीं करते हैं क्योंकि ये वेवफॉर्म जनरेटर है। किसी भी जनरेटर के अंदर चाहे वो ऑसिलेटर हो साइन वेव जनरेटर हो या मल्टी वाइब्रेटर हो हम कभी भी इनपुट अप्लाई नहीं करते हैं। बस इन दोनों केसेस में हम ट्रिगर्स देखेंगे। सो नाउ वी सी कि ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर आपका सर्किट डायग्राम क्या है और इसमें हमें फाइंड करना होता है ए स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर के अंदर हमें फाइंड करना होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन क्योंकि ये स्क्वायर वेव है। मोनोस्टेबल के अंदर हम फाइंड करते हैं टाइम पीरियड दिस टाइम पीरियड टी कि कितनी देर के लिए आपका अनस्टेबल स्टेट में रहता है। जो हम इसके सर्किट्स देखेंगे हम इसकी डेरिवेशंस करेंगे न्यूमेरिकल करेंगे। सो वी हैव अ फोकस दैट ए स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर में आपको फाइंड करना है फ्रीक्वेंसी मोनोस्टेबल में फाइंड करना है टाइम पीरियड टी एंड बाईस्टेबल के अंदर जनरली इसके अंदर हम किसी तरह का टाइम या फ्रीक्वेंसी फाइंड नहीं करते हैं क्योंकि ये जब तक चाहे स्टेबल स्टेट में रह सकता है लो एंड हाई में। सो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ए स्टेबल और मोनोस्टेबल यूजफुल है। बाईस्टेबल सर्किट जनरली हम यूज करते हैं इन डिजिटल सर्किट्स जिसमें हम आपके फ्लिप फ्लॉप या लैचेस डिजाइन करते हैं। सो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ए स्टेबल और मोनोस्टेबल आपके इंपॉर्टेंट है। नाउ ए स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर जिसे हम स्क्वायर वेव जनरेटर भी कहते हैं दिस इज द सर्किट यूजिंग ओपैम। नाउ अगर आप इस सर्किट को ध्यान से देखें तो यहां पर नेगेटिव फीडबैक और पॉजिटिव फीडबैक हमने दोनों तरह के फीडबैक्स यूज किए हैं और इफ यू सी केयरफुली यहां पर किसी भी तरह का इनपुट सिग्नल हम प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं और आउटपुट में ये हमें एक स्क्वायर वेव जनरेट करेगा। तो पहले हम इस सर्किट की वर्किंग देखते हैं। नाउ ये जो सर्किट है यहां पर मेन रोल है इस कैपेसिटर का। इस कैपेसिटर को चार्ज या डिस्चार्ज अगर हम करके होएगा ध्यान से देखिए दिस इज अ कैपेसिटर क्योंकि ओपैम का इनपुट इंपीडेंस इनफाइनाइट होता है तो इसके अंदर कोई भी करंट इस डायरेक्शन से पास नहीं कर सकता यानी कि इसको जो चार्जिंग के लिए डिस्चार्जिंग के लिए जो पाथ है वो पाथ इसका इस रेजिस्टेंस के थ्रू होगा यानी कि आउटपुट से इस तरह से। सो इस पूरे सर्किट को अगर हम ध्यान से देखें तो इस सर्किट कुछ हमें कैपेसिटर वाला इस तरह से समझना चाहिए इसको कि एक कैपेसिटर सी एक रेजिस्टेंस आर और यहां पर एक वोल्टेज है इस वोल्टेज के थ्रू ये चार्ज या डिस्चार्ज होगा और हमने इस वाली वोल्टेज को वी सी टी अज्यूम किया है दैट इज अ वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटर और जो आउटपुट है इसका इस सर्किट का वो आउटपुट या तो हमेशा प्लस वी सेट सैचुरेशन में या माइनस वी सेट सैचुरेशन में रहेगा। नाउ व्हाट इज अ वी सेट सैचुरेशन वोल्टेज क्या होती है इट इज द मैक्सिमम वोल्टेज दैट कैन बी अचीव बाय अ सर्किट। इस केस में जो मैक्सिमम वोल्टेज होती है जनरली वो होती है सप्लाई वोल्टेज जो हम ओपैम में अप्लाई करते हैं जनरली ये वोल्टेज जो होती है प्लस वी सी सी या माइनस वी सी सी होती है जो हम वोल्टेज अप्लाई करते हैं ओपैम के अंदर जनरली दिस वोल्टेज is equal to plus minus 12 volt के आसपास। So the upper section, the negative feedback section is basically a charging discharging circuit of a capacitor. अब lower portion में आ जाते हैं। Lower portion R1 R2 का यहाँ पर जो main role है R1 R2 यहाँ पर एक voltage divider circuit की तरह काम कर रहा है यानी कि ये एक particular voltage हम interest करेंगे इस voltage पर V reference। R1 R2 की हेल्प से हम एक V reference वोल्टेज यहां पर फाइंड करते हैं। सो बेसिकली इस सर्किट का काम क्या है इस सर्किट का काम है कि आपको यहां पर अगर V वोल्टेज है दिस इज R1 दिस इज R2 तो पर्टिकुलरली इसने एक वोल्टेज यहां डेवलप करी है V ref। नाउ व्हाट इज द V ref वोल्टेज दिस V ref वोल्टेज इज इक्वल टू अगर यहां V out वोल्टेज है दिस इज V out R2 R1 plus R2 so this is a Vref voltage जो डिजाइन होगी। सो R1 R2 का सिर्फ रोल यहां पर है एक Vref वोल्टेज जनरेट करने के लिए। यहां पर R2 कांस्टेंट है R1 कांस्टेंट है R2 कांस्टेंट है तो मैं इसको समटाइम्स बीटा V आउट या फिर बीटा V सेट सैचुरेशन वोल्टेज ले सकता हूं।
जब ये वी आउट वोल्टेज पॉजिटिव होगा तब ये वोल्टेज भी ऑटोमेटिकली पॉजिटिव हो जाएगी, जब ये वोल्टेज नेगेटिव होगी तो ये वोल्टेज ऑटोमेटिकली नेगेटिव होगी। पॉजिटिव नेगेटिव मैं यहां पर क्यों कह रहा हूं, क्योंकि वी आउट डिपेंड करेगा कि ये प्लस वी सेट है माइनस वी सेट है। व्हेन वी आउट इज इक्वल टू प्लस वी सेट दिस वोल्टेज इज इक्वल टू प्लस बीटा वी सेट, व्हेन दिस वोल्टेज इज माइनस वी सेट देन आउटपुट इज इक्वल टू माइनस वी सेट। नो, क्वेश्चन इज कि आउटपुट हमेशा प्लस वी सेट या माइनस सेट पर क्यों रहेगा, वो इसलिए रहेगा क्योंकि यहां पर ये पॉजिटिव फीडबैक पाथ है। ओप एम्प में अगर आप पॉजिटिव फीडबैक पाथ अप्लाई करते हैं तो उसका गेन बहुत ज्यादा हाई हो जाता है, और उस हाई गेन की वजह से आउटपुट सर्किट हमेशा सैचुरेशन में ही रहेगा। सो द कंप्लीट सर्किट की वर्किंग जो है वो कुछ इस तरह से हो जाएगी, एक कंपैरेटर की तरह से, एक कंपैरेटर की तरह से, यानी कि इसको हम अज्यूम कर सकते हैं कि यहां पर आपने एक रेफरेंस वोल्टेज लगा दी है, जो रेफरेंस वोल्टेज आपकी यहां से जनरेट हुई है, और यहां पर आपकी एक वीसीटी वोल्टेज है, ये देखिए दिस वोल्टेज वीसीटी, और ये आपका आउटपुट है। आप इस पूरे सर्किट की वर्किंग को इस तरह से समझ सकते हैं। Now this is a constant, ये वोल्टेज कॉन्स्टेंट रहेगी, या तो ये वोल्टेज रहेगी प्लस बीटा वी सेट और माइनस बीटा वी सेट डिपेंडिंग अपॉन की आउटपुट की वोल्टेज क्या है। सो बिकॉज दिस इज वर्क लाइक एज अ कंपैरेटर, तो आउटपुट क्या आएगा आपका, ध्यान से देखें, अगर वी सी टी वोल्टेज यानी कि कैपेसिटर पर जो वोल्टेज है, अगर कैपेसिटर पर जो वोल्टेज है वी सी टी, इफ दिस वोल्टेज इज लेस देन वी रेफ वोल्टेज, लेस देन वी रेफ वोल्टेज, तो उस केस में आपका आउटपुट हो जाएगा प्लस वी सेट। आई रिपीट, अगर आपका कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज यानी कि कैपेसिटर जो भी वोल्टेज होगी वो वोल्टेज इस वी रेफ वोल्टेज से कम होती है तो आउटपुट हो जाएगा प्लस वी सेट। दिस सर्किट इज बेसिकली नाउ वर्किंग एज अ इनवर्टिंग कंपैरेटर, इनवर्टिंग कंपैरेटर, यानी कि ये वोल्टेज को हम कंपेयर करेंगे इस वोल्टेज से। इनवर्टिंग इसलिए लिखा है कि अगर ये वोल्टेज इस वोल्टेज से कम होती है तो आउटपुट हाई, सिमिलरली अगर VCT वोल्टेज ज्यादा होती है VREF से तो आपका आउटपुट जो आएगा वो आएगा माइनस VSET। बस इस प्रिंसिपल को आप ध्यान में रखेंगे, हम इसकी वर्किंग देखेंगे कि इस सर्किट को सिंप्लीफाई कर लिया गया है एक इन्वर्टिंग कंपैरेटर की फॉर्म में। कैपेसिटर की वोल्टेज, कैपेसिटर में जो भी वोल्टेज रहेगी चार्ज एंड डिस्चार्जिंग स्टेट पर हो रही होगी, इस वोल्टेज को कंपेयर करेंगे हम इस रेफरेंस वोल्टेज से, और ये एल्गोरिथम लगाएंगे कि अगर कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज रेफरेंस वोल्टेज से कम है तो आउटपुट हाई हो जाए, एंड अगर कैपेसिटर पर वोल्टेज रेफरेंस वोल्टेज से ज्यादा है तो आपका आउटपुट वोल्टेज नेगेटिव हो जाए। नाउ वी सी द वर्किंग कि इसकी वेवफॉर्म जनरेट किस तरह से होती है। यहां पर हमने एक ग्राफ बनाया है, द वाई एक्सिस इज अ वोल्टेज, द एक्स एक्सिस इज अ टाइम। यहां पर दो तरह के हमने लेवल्स लगाए हैं, फर्स्ट इज जो शो करता है आउटपुट वोल्टेज, सो आउटपुट वोल्टेज या प्लस वी सेट होगी या माइनस वी सेट होगी। सेकंड ये शो करता है वी रेफरेंस वोल्टेज, क्योंकि जो वी रेफरेंस वोल्टेज है ये वोल्टेज भी आपकी प्लस माइनस बीटा वी सेट होती है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपका आउटपुट जो है वो सैचुरेटेड है पॉजिटिव में या सैचुरेटेड है नेगेटिव के अंदर। नाउ लेट अस अज्यूम इनिशियली कि आपका जो आउटपुट है वी आउट, इनिशियली कि आपका जो वी आउट है दिस इज इक्वल टू प्लस वी सेट, अज्यूम करते हैं। इफ द आउटपुट इज प्लस वी सेट और कैपेसिटर जो है इज कंप्लीटली डिस्चार्ज, इनिशियली कैपेसिटर इज कंप्लीटली डिस्चार्ज, यहां पर किसी तरह का चार्ज नहीं है एट t इज इक्वल टू जीरो पे। सो इफ वी आउट इज इक्वल टू प्लस वी सेट तो आपका जो वी रेफ होगा, वी रेफ इज ऑल्सो प्लस बीटा वी सेट, एंड इनिशियली देर इज अ नो चार्ज ऑन अ कैपेसिटर। तो उस केस में क्या होगा, दिस कैपेसिटर goes या start charging
थ्रू दिस रेजिस्टेंस आर अप टू वोल्टेज प्लस वी सेट, अप टू वोल्टेज प्लस वी सेट। सो प्लस वी सेट की तरफ ये चार्ज होना शुरू होगा। तो अगर हम कैपेसिटर वोल्टेज को डिजाइन करें तो इनिशियली कैपेसिटर के क्रॉस वोल्टेज जीरो है और कैपेसिटर वोल्टेज धीरे धीरे जीरो से चार्ज होना चाहती है प्लस वी सेट तक। सो ये कुछ इस तरह से इसका कुछ इस तरह से ये चार्ज होने की कोशिश करेगी एक्सपोनेंशियली कि इनिशियल वीसीटी इज जीरो और ये चार्ज होना चाहती है अप टू प्लस वी सेट तक। नाउ अब इस पर हम एल्गोरिथम पे आते हैं, जो उसका भी एल्गोरिथम देखा था वर्किंग का। नाउ जैसे ही वीसीटी वोल्टेज जीरो है इनिशियली और यहां पर वोल्टेज है आपकी प्लस बीटा वी सेट एंड जीरो इज लेस देन प्लस बीटा वी सेट, सो आउटपुट इज रिमेन्स वी आउट, आउटपुट रिमेन्स वी आउट। तो ग्रीन वाली जो लाइन है इसको मैं वीसीटी वोल्टेज और जो ब्लैक है इसको वी आउट वोल्टेज, यानी कि इनिशियली जो है आपका वी आउट हाई रहेगा। जैसे ही वोल्टेज धीरे धीरे जीरो से चेंज चार्ज होते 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 जैसे ये वाली वोल्टेज प्लस बीटा वी सेट पहुंचती है इसके इक्वल होती है और जैसे ही वोल्टेज थोड़ी सी भी इससे इंक्रीज करेगी इस पॉइंट से क्रॉस करेगी देन प्लस बीटा वी सेट वोल्टेज यानी कि द वीसीटी वोल्टेज नाउ ग्रेटर देन प्लस बीटा वी सेट, आउटपुट हो जाएगा चेंज वी आउट प्लस वी सेट से हो जाएगा माइनस वी सेट, यानी कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पर आते ही ये चेंज हो जाएगा आपका, यानी कि कैपेसिटर पर वोल्टेज जो ग्रीन कलर की लाइन से शो करी है ये कभी भी प्लस वी सेट तक पहुंच ही नहीं पाएगी। जैसे यहां पर वोल्टेज इस वोल्टेज के बराबर पहुंचती है आउटपुट स्विंग हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, नाउ इट्स गोज टू माइनस बीटा वी सेट। जैसे ही माइनस बीटा वी सेट होता है यानी कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पर अब जो वैल्यू थी जो पहले प्लस थी वो वैल्यू हो जाएगी माइनस, तो अब यहां पर वैल्यू होगी माइनस बीटा वी सेट। नाउ कैपेसिटर की वोल्टेज यहां से दोबारा चेंज हो जाएगी, अब यहां पर वोल्टेज होगी है आपकी माइनस वी सेट, नाउ कैपेसिटर विल स्टार्ट चार्जिंग टुवर्ड्स माइनस वी सेट। तो कैपेसिटर यहां तक पहुंचने की जगह वैल्यू नाउ इट इज चेंज और ये अब कोशिश करेगा कि मैं यहां तक चार्ज हूं, बट अगेन जैसे ये वोल्टेज इस पर्टिकुलर टाइम पर पहुंचती है इस पर्टिकुलर वोल्टेज पे पहुंचती है अकॉर्डिंग टू द वैल्यू व्हेन द वोल्टेज एट दिस पॉइंट इज लेस देन दिस वोल्टेज दोबारा से आउटपुट आपका हाई हो जाएगा और ये आपका इस तरह से दोबारा स्विंग हो जाएगी वोल्टेज। सो ना ही कैपेसिटर कभी यहां तक पहुंच पाएगा ना ही कैपेसिटर की वोल्टेज कभी यहां तक पहुंच पाएगी, तो मैक्सिमम वोल्टेज ऑन कैपेसिटर इज आइदर प्लस बीटा वी सेट और माइनस बीटा वी सेट और ये इस तरह से यहां पर स्विंग करता रहता है चार्जिंग डिस्चार्जिंग एंड डिपेंडिंग अपॉन दिस आपका जो आउटपुट होगा इस तरह से चेंज होता रहेगा। So this black line is basically V out and this green line this is VCT that is a voltage across the capacitor. If you see carefully at the output you will get a square wave. So the square wave is depend upon the charging and discharging of capacitor. Now let's find the frequency of oscillation of this astable multivariate. Now इसको find करने के लिए हम यहाँ पर capacitor की charging discharging equation use कर रहे हैं। ये capacitor की charging discharging equation है which includes that capacitor will have initially some charge, initial some voltage. If you have any problem, अगर आपको कोई भी doubt है कि equation कैसे आई है तो नीचे एक वीडियो मैंने डिजाइन की है जहां पर इस इक्वेशन को मैंने ड्राइव किया है कि इक्वेशन चार्जिंग डिस्चार्जिंग की कैसे बनती है, आप उसको देख सकते हैं। नाउ वी यूज दिस इक्वेशन टू फाइंड द टाइम पीरियड और द ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी ऑफ द स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। नाउ हियर वीसीटी इज द इंस्टेंटेनियस वोल्टेज ऑफ द कैपेसिटर वीसीटी, कि पर्टिकुलर टी टाइम पर कैपेसिटर में कितनी वोल्टेज है। Vi is shows the initial voltage
इनिशियल वोल्टेज ऑफ अ कैपेसिटर. हमने अभी इसको जब सर्किट डिजाइन किया था तो हमने अज्यूम किया था कि इनिशियली कैपेसिटर में वोल्टेज नहीं है, जीरो है. बट अगर हम इस पर्टिकुलर इनिशियल फेज को छोड़ दें और हम इसके आगे वाले साइकिल्स देखें तो हम देखेंगे कैपेसिटर में जब भी ये साइकिल चेंज होती है तो आइदर इनिशियल कैपेसिटर के पास माइनस बीटा वी सेट वोल्टेज है या फिर कैपेसिटर के पास इनिशियली प्लस बीटा वी सेट वोल्टेज है. तो हमने जो ये फर्स्ट फेज लिया था सिर्फ समझाने के लिए था कि साइकिल कैसे बनी. अदरवाइज इनिशियली कैपेसिटर पर या तो फिर ये वाली वोल्टेज होगी माइनस बीटा वी सेट या फिर कैपेसिटर के पास ये वाली वोल्टेज होगी प्लस बीटा वी सेट. सो वी आई सोर्स द इनिशियल वैल्यू ऑफ द कैपेसिटर वोल्टेज. VF means कि कैपेसिटर जो है कहां तक चार्ज होना चाहता था. That means, अगर हम यहां पर देखें तो कैपेसिटर की ये वेवफॉर्म है, ये बेसिकली इस कर्व को ये यहां से इट वांट टू गोस अप टू दिस वोल्टेज, यानी कि कैपेसिटर यहां तक चार्ज होना चाहता था. सो कैपेसिटर वांट कि फाइनली वो यहां तक पहुंचे बट वहां तक पहुंच नहीं पा रहा था. दिस इज द फाइनल वैल्यू, फाइनल वोल्टेज कि कैपेसिटर कहां तक चार्ज होना चाह रहा था और इनिशियली यहां पर कैपेसिटर में क्या वोल्टेज थी. सो VI और VF ये इसमें दो इंपॉर्टेंट वोल्टेज पैरामीटर हैं, इनिशियल वैल्यू ऑफ द कैपेसिटर और फाइनली कैपेसिटर कहां तक चार्ज होना चाह रहा था. सो फॉर फाइंडिंग द टाइम पीरियड हम वेवफॉर्म का इनिशियली ये वाला फेस नहीं लेते हैं, हम अज्यूम करते हैं कि हमारा इस पर्टिकुलर पॉइंट से वेवफॉर्म शुरू हुई है. तो मुझे एक ये वाली साइकिल और एक ये वाली साइकिल ये मैं फाइंड कर लेता हूं तो मुझे टाइम पीरियड मिल जाएगा मेरे ऑसिलेशन साइकिल का. सो इनिशियली अगर मैं इस पर्टिकुलर फेज की बात करूं टी जीरो पर, इनिशियली एट टी जीरो, तो अगर हम टी जीरो की बात करते हैं तो ध्यान से देखेंगे इनिशियली कैपेसिटर पे जो वोल्टेज थी वी आई वोल्टेज, ये वोल्टेज थी मेरी प्लस बीटा वी सेट और ये वैल्यू फाइनली ये जो चार्ज होना चाहता था, इफ यू सी द डॉटेड लाइन, ये चार्ज होना चाहता था यहां तक, इफ यू एक्सटेंड दिस पॉइंट ये यहां पर लैंड करता है एंड द फाइनल वोल्टेज जहां तक कैपेसिटर जो आपका चार्ज होना चाहता था वो थी माइनस वी सेट. सो इन दोनों वैल्यूज को अगर मैं इस पे पुट कर देता हूं इस इक्वेशन के अंदर तो मेरी जो इक्वेशन बनती है वो इक्वेशन मेरी कुछ इस तरह से बन जाएगी, वी सी टी इनिशियल वोल्टेज दैट इज बीटा वी सेट प्लस फाइनल माइनस वी सेट माइनस इनिशियल वोल्टेज अगेन बीटा वी सेट एंड 1 माइनस ई माइनस टी बाय आर सी. नाउ दिस आर एंड सी, ये आर और सी की वाली टर्म है. नाउ अगर मैं ये टाइम पीरियड टी फाइंड कर लेता हूं टी, तो सेम आपका टाइम पीरियड टी यहां पर भी होगा ड्यू टू सिमेट्री ऑफ वेव, क्योंकि आपका चार्जिंग डिस्चार्जिंग कैपेसिटर रेजिस्टेंस सेम. सो My aim is initially, अगर मैं सिर्फ ये t find कर लेता हूं उसको मैं डबल कर दूं तो मैं टाइम पीरियड फाइंड कर लूंगा. नाउ ये टाइम पीरियड t यानी कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, नाउ वी हैव टू फोकस ऑन दिस पर्टिकुलर टाइम, इस पर्टिकुलर टाइम पे हम फोकस करते हैं एंड लेट अस से एट दिस पॉइंट t इज इक्वल टू कैपिटल T. सो एट T is equal to capital T, यानी कि जब हम यहां से इस पर्टिकुलर पॉइंट पर पहुंच जाते हैं. If you see carefully from this waveform, at this particular T is equal to T, जो आपका VCT है, at this point, जो आपका VCT है, this is equal to minus beta V set, capacitor की वोल्टेज. So हम यहां पर पुट कर देंगे माइनस बीटा वी सेट, ये वाली टर्म एज इट इज रहेगी बीटा वी सेट, माइनस साइन कॉमन ले लेते हैं, वी सेट प्लस बीटा वी सेट वन माइनस ई, नाउ दिस इज कैपिटल टी बाय आर सी.
अब मुझे ये कैपिटल टी फाइंड करना है. इफ आई फाइंड दिस कैपिटल टी मैं इसका टाइम पीरियड फाइंड कर सकता हूं. नाउ वी सेड वी सेड वी सेड वी सेड ये आपका कॉमन है, माइनस बीटा बीटा वन प्लस बीटा वन माइनस ई माइनस टी बाय आर सी. दिस इज द योर एक्सप्रेशन. नाउ इसको हमने एक्सप्रेशन को पूरा पर सॉल्व कर लिया है. इफ वी पुट सम अरेंजमेंट्स सो दिस एक्सप्रेशन को हम यहां पर लेके आ गए हैं इस स्टेप के अंदर. नाउ वन प्लस बीटा इसको हमने डिनोमिनेटर में रख लिया है. आफ्टर दिस वी मूव टू दिस स्टेप ई माइनस टी आर सी ये वन आपके साइड चला जाएगा. देन वी गेट दिस फंक्शन. आफ्टर दिस स्टेटमेंट हमने फाइंड करना है ई टी आर सी से माइनस साइन हटाएंगे. सो टर्म डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर न्यूमिनेटर आपके डिनोमिनेटर में आ जाएगा. नाउ टेकिंग नेचुरल लॉग ऑन बोथ साइड सो दिस एक्सपोनेंशियल टर्म विल बी कैंसिल. टी आर सी इज इक्वल टू एल एन वन प्लस बीटा वन माइनस बीटा और फाइनली आपने यहां टी फाइंड कर लिया है विच इज आर सी एल एन वन प्लस बीटा वन माइनस बीटा. सो आपने यहां पर फाइंड कर लिया कि जो आपका टाइम पीरियड टी था दिस इज आर सी एल एन वन प्लस बीटा वन माइनस बीटा. ये एक टाइम पीरियड के लिए था टी. सो इफ यू वॉन्ट टोटल टाइम पीरियड टी टोटल टाइम टी दिस इज ट्वाइस ऑफ दिस वैल्यू दैट इज टू आर सी एल एन वन प्लस बीटा वन माइनस बीटा एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन इज वन अपॉन टू टी टोटल. सो फ्रॉम दिस सॉरी ओनली वन अपॉन टी टोटल. सो इसको आप अपोजिट कर देंगे तो आपकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन निकल आएगा. सो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको फाइंड करना होता है दिस एक्सप्रेशन टी टोटल जहां पर आपका बीटा आई रिपीट बीटा जो बीटा है इज बेसिकली आर टू आर वन प्लस आर टू होता है. सो दिस इज अबाउट द ए स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर. आपको इसमें टाइम पीरियड फाइंड करना होता है टी.